उठा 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 ओ भाई कितना गजब फिश है रे ओ देख गोल्डन यार ओ देख गोल्डन का नहा एक बात करला मरते ठंडी में साले 2 महीना हो गए हम नहाते नहीं बाटी ये साला वीडियो सुना जी यार हमने कहा नहा जी क्यों ना 2 महीना हो गए नहीं नहा ली दोस्तों सुन लो अब बताओ 2 महीने घर हूँ रहे ना तब वो नहीं नहाना तब वो नहीं नहा था उड़ाल करा ओ भाई ओए जल्दी आओ ए बच्चे अमरदान जल बोलो ये फिश दिखाओ तो रख देखो ना अबे कुन नाई पे जा जोन दिखाओ दे हाथ में रख देखो हेलो गाइस जन्नू होला ओ दामी चला हाल ऐसे तो फिर ये वाला दामी जो ओ बवाल वो चिपले घाँच गयो बवाल दुईटा हाल दे दुईटा ओहो इसमें रख दो यार के नाम जानते इसमें रख दो हाँ नहीं मुझे पता है ओए भागे ले ए साला कौन रहा ले कौन रे साला गुल्ला में हो इसे अंदाज में फैला कर रखो ये हमारे दिन में काम आएगा फटा जो गुंजन जो आओ ले गुंजन ले हाँ पहला ओ भाई कितना अच्छा पीस है पूछ कितना अच्छा है उठा ओ भाई ओए थोड़ा जल्दी चलो भाई भैया तान लाठी बिना कक्का ध्यान पर उठा फेंकल जाई तान भैया तान डरिए ना भैया हाथ तो के फिर से किया एरो से